अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो में इफ़रिक वन कंटिन्यू होगा और उसके अंदर इस वीडियो में एग्जांपल्स पे डिस्कशन होगा। थ्योरी हम पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। इस वीडियो के अंदर स्टैंडर्ड की एग्जांपल डिस्कस करेंगे। तो अगर मैं स्टार्ट करूं कॉस्ट मॉडल से, तो यहाँ पे डेटा दिया हुआ है कि एक न्यूक्लियर पावर प्लांट को स्टार्ट किया हमने, जो कि ऑपरेशन स्टार्ट हुए उसके 1 जनवरी 2000 से, और उसकी यूज़फुल लाइफ 40 ईयर्स है। और प्लांट की कॉस्ट इस तरीके से है, उसकी मेन ओरिजिनल कॉस्ट 1,10,000 है और डी कमीशनिंग कॉस्ट 10,000 है। और ये 10,000 कैसे आई है? प्रेजेंट वैल्यू ऑफ 70,400। इसको यहाँ मैं कैलकुलेट करके दिखाता हूँ। 70,400 डिवाइडेड बाई 1.05, डिस्काउंट रेट यहाँ दिया हुआ है पावर 40, ये आ गई 10,000 डी कमीशनिंग कॉस्ट आ गई। इसके बाद टोटल कॉस्ट हो गई 1,20,000। और एंटिटी का फाइनेंशियल ईयर एंड होता है 31 दिसंबर को। इसके बाद अगर हम देखें तो 10 ईयर्स लेटर एक हमें इन्फॉर्मेशन दी है कि द एंटिटी एस्टिमेट्स दैट एज अ रिजल्ट ऑफ टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस द नेट प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द डी कमीशनिंग लायबिलिटी हैज़ डिक्रीज बाय 8,000। अच्छा, डायरेक्ट एंट्री तो बन सकती है कि डेबिट कर दें हम लोग लायबिलिटी को 8,000 से, लेकिन क्रेडिट में क्या करेंगे हम? प्रॉफिट एंड लॉस या फिर एसेट को? क्योंकि यहाँ पे क्योंकि दो चीज़ें होती हैं कि अगर एक्सीड कर जाए कैरिंग अमाउंट से ये लायबिलिटी, तो हम उसको प्रॉफिट एंड लॉस में चार्ज करेंगे। लेकिन बज़ाहिर तो खैर एक्सीड नहीं करेगी, लेकिन फिर भी एक कैलकुलेशन और सीखने के लिए अगर हम निकालें एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन, तो ये आएगी कुछ इस तरीके से कि 1,20,000 का प्लांट है और यूज़ हो चुका है ये 10 साल के लिए और इसकी लाइफ थी 40 साल, तो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन आ गया 30,000 का। इसके बाद अगर हम निकालना चाहें कि हमारी डी कमीशनिंग लायबिलिटी कहाँ तक पहुँच चुकी है, डी कमीशनिंग अनवाइंडिंग ऑफ डिस्काउंट होने की वजह से, अच्छा डी कमीशन अनवाइंडिंग ऑफ डिस्काउंट, तो एक तो सिंपल तरीका ये है कि हम 70,400 डिवाइड बाय 1.05 और जितनी लाइफ ऑफ बाकी है उससे उसकी पावर कर दें। सिंपल एक ये आंसर आने का तरीका है। लेकिन अगर हम इसकी डिटेल कैलकुलेशन करें और देखें कि किस तरीके से इसकी अनवाइंडिंग होती है, जैसे ये पैराग्राफ 7 में या पैराग्राफ 8 में हमने ये बात की थी, तो अगर मैं इसको आपकी कैलकुलेशन दिखा दूँ यहाँ पे, तो जो पढ़ा होगा वो आसानी हो जाएगी उसको रिटेन करने में। अगर मैं यहाँ लिखूँ एयर ओपनिंग इंटरेस्ट और बैलेंस, एयर ये 44 होगा यहाँ पे, यहाँ 40 ईयर्स हमने कैलकुलेट कर लिया। अच्छा, इसका ओपनिंग बैलेंस है 10,000। अच्छा, और अगर हम यहाँ से इंटरेस्ट लगाना शुरू करें इस पर, तो इंटरेस्ट लगता है 0.5% का। तो ये हो गया पहले ईयर में इंटरेस्ट आया 500 का, और पहले ईयर के एंड पे लायबिलिटी आ गई टोटल 10,500 की। फिर इसी तरीके से अगर हम दूसरे ईयर पे जाए तो 10,500 की लायबिलिटी आ गई और ओपनिंग, और उसके साथ ही इंटरेस्ट उस साल का आ गया 525, तो उस साल के एंड में 11,025 की लायबिलिटी हो गई। इसी तरीके से तीसरे ईयर में 11,025 की ओपनिंग, इंटरेस्ट इतना आया, और तीसरे साल के एंड पे इतना आपका बैलेंस रहेगी लायबिलिटी का। इसी तरीके से मैं अगर इनको एक साथ कर दूं तो ये टोटल उसका डेटा है, और ये देखें आखिरी में 7,400 आ गया ड्यूरिंग पूरा ओवरऑल जो भी हमने एलोकेट कर दिया एक तरीके से उसको, 40,000 आ गया। अब ये जब भी देखना चाहें हम एयर 1 में, एयर 2 में, और किसी भी ईयर में कितना इंटरेस्ट चार्ज हो रहा है, ये हम इधर से इसी चार्ट से आराम से देख सकते हैं। खैर, यहाँ भी डी कमीशन लायबिलिटी 10 साल बाद 16,288 आई। ज़रा फ़र्क होगा क्योंकि कैलकुलेशन और उसमें डायरेक्ट फ़र्क होगा ज़रा। 16,289 नहीं, बिल्कुल तकरीबन करीब ही आई है। ठीक है, डी कमीशनिंग लायबिलिटी आ गई। इसके बाद कैरिंग अमाउंट तो सिंपल सी होगी, ये तो 120,000 में से हम
30,000 एलिमिनेट कर देंगे तो कैरिंग अमाउंट आ जाएगी एसेट की। इसके बाद अब हुआ कुछ यूँ है कि 16,289 की लाइबिलिटी है और हमें 8,000 से अपनी लाइबिलिटी डिक्रीज़ करनी है। तो लाइबिलिटी डिक्रीज़ करने के बाद हमारा बैलेंस हो जाएगा 7,989 का। 8,000 डिक्रीज़ करना है, 8,000 डिक्रीज़ कर देंगे तो हमारा बैलेंस ये बचेगा डिकमिशनिंग लाइबिलिटी का। तो इसकी एंट्री किस तरीके से बनेगी, इसकी एंट्री देख लेते हैं कैसे बनेगी। इसकी एंट्री, पहली एंट्री बना देंगे अगर हम यहाँ पे कि उसको कम करने की, तो डिकमिशनिंग लाइबिलिटी कम हो जाएगी। $8,000 से और एसेट क्रेडिट हो जाएगा 8,000 से। ठीक है, फिर इसके बाद दूसरी, बस इसके लिए ये एडजस्टमेंट हो गई, ये एंट्री बन चुकी। अगर हम फर्दर देखना चाहें कि आने वाले सालों में कि कितनी, अब हमारी डेप्रिसिएशन पहले थी 3,000 हर साल की, अगर हम अब देखना चाहें कि डेप्रिसिएशन एक्सपेंस अब कितना आएगा, तो पहले इसके लिए हम एसेट की कैरिंग वैल्यू निकाल लेते हैं, एसेट की कैरिंग अमाउंट निकाल लेते हैं। कैरिंग अमाउंट कैसे आएगी, 1,20,000 की इसकी कॉस्ट थी, जिसमें से 30,000 पहले एलिमिनेट हो गया 10 सालों में उसकी डेप्रिसिएशन के तौर पे, और इसके बाद ये 8,000 का मज़ीद कमी आई, तो 82,000 की वो हो गई रिमेनिंग कैरिंग वैल्यू। और अगर हम डेप्रिसिएशन एक्सपेंस निकालें तो 40 साल में से 10 साल गुजर चुके हैं, बकाया बचे 30 साल पीछे। तो अगर हम इसको डिवाइड कर दें 30 से डिवाइड, 30 साल बचे हैं, तो ये आ जाएगी डेप्रिसिएशन एक्सपेंस। और अगर हम अब हम इस चार्ट को चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि इस चार्ट के अंदर लायबिलिटी में चेंज आया है। तो 10 साल तक तो ये बैलेंस था, इसके बाद फिर हो गया 8,000 कम हो गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब 414 की इंटरेस्ट एक्सपेंस चार्ज होगा, इंटरेस्ट एक्सपेंस चार्ज होगा 2014 का, और डीकमिशनिंग लायबिलिटी भी इसी अमाउंट से बढ़ेगी 414 से। सिंपल ये कॉस्ट मॉडल था, इसकी सिंपल सी की एंट्री थी। अगर ये फ़र्ज़ करें, अगर ये क्रॉस कर जाता है इस टाइम पे, जो 8,000 की एंट्री पास की हमने, इस टाइम पे कैरिंग अमाउंट एसेट की थी 90,000। अगर 90,000 से ऊपर का, खैर पॉसिबल तो नहीं था उसमें क्योंकि लायबिलिटी ही इतनी कम थी, अगर कहीं किसी उसमें हम देख भी लें तो सीधे स्ट्रेट P&L में चार्ज होना था। अच्छा, ये बात शायद इसमें लिखी हुई भी होगी। इफ द चेंज, अच्छा ये दूसरा पॉइंट है कि एक इलेक्ट्रिक एग्जांपल के अंदर ये पॉइंट लिखा हुआ है, द चेंज इन द लायबिलिटी हैड रिजल्टेड फ्रॉम अ चेंज इन डिस्काउंट रेट instead of a change in the estimated cash flows. The accounting for the change would have been the same, but the next year's finance cost would have reflected the new discount rate. इसका मतलब ये है कि अगर लायबिलिटी में अभी तो चेंज आया है, लेकिन वो कैश फ्लो की वजह से चेंज आया है। अगर लायबिलिटी में डिस्काउंट रेट की वजह से चेंज आता, अकाउंटिंग तो सेम ही होती, लेकिन जो नेक्स्ट ईयर की फाइनेंस कॉस्ट आती ना, वो न्यू डिस्काउंट रेट के ज़रिए आती। ठीक है, अगर हम मूव करें अगले अपने उस पर, नेक्स्ट उस पर रिवॉल्यूशन मॉडल पे, रिवॉल्यूशन का मॉडल का भी डेटा सेम ही है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा एंड में ये बात आ गई कि 3 years लेटर की बात आ गई कि बैलेंस शीट एज ऑन December 31, 2002 ये ऐसी ही कुछ शो कर रही थी। अच्छा, आप पढ़ लेते हैं कि एसेट एट वैल्यूएशन 1,26,600 का था और डीकमिशनिंग लायबिलिटी 11,600 की थी। नेट एसेट्स 1,15,000 हुए, यानी इसको सम करने के बाद इन दोनों को माइनस करेंगे तो 1,15,000 आएंगे। नेट एसेट्स हमारे पास इतने थे, यानी कि अगर हम बेचने चाहते हैं तो हम लोग 1,15,000 को रखते हैं कि हमारे 1,15,000 हमारी चीज़ है, नेट एसेट हमारे पड़े हुए हैं। रिटेन अर्निंग 10,600 की है और रिवैल्यूएशन सरप्लस 15,600 का है। अच्छा, ये अमाउंट किस तरीके से आई हैं देख लेते हैं। ये पहली अमाउंट 1,26,600 कैसे आई, वैल्यूएशन ऑब्टेन्ड ऑफ 1,15,000 प्लस डिकमिशनिंग कॉस्ट ऑफ 11,600 अलाउड इन द वैल्यू फॉर इन द वैल्यूएशन बट रिकग्नाइज सेपरेट लायबिलिटी। 11,600 एसेट की कॉस्ट का पार्ट तो 1,26,600 के अंदर, और ये 1,15,000 की हमने वैल्यूएशन की है
रीवैल्यू किया हमने एसेट को, इस वजह से वो 1,15,000 का हो गया, वरना वो क्यों क्या होना चाहिए था वो भी मैं एक दो मिनट बाद बताता हूँ। अब देखिए दूसरा पॉइंट है रिटेन अर्निंग के हवाले से। रिटेन अर्निंग में लिखा हुआ है 3 years डेप्रिसिएशन और ओरिजिनल कॉस्ट, 1,20,000 पे कॉस्ट पे हमने डेप्रिसिएशन चार्ज किया 9,000 का, और उसके अंदर हमने डिस्काउंट का जो अनवाइंडिंग थी वो चेक करी है 1,600 रुपये की। तो अगर हम ये देख लें, यहाँ पे हमने इसे कैलकुलेट किया था 1,600 के आसपास ही होगी अमाउंट। इसको प्लस कर लें यहाँ पे, तकरीबन 1576 1600 के करीब ही अमाउंट है ये। तो रिटेन अर्निंग में ये एक्सपेंस इंटरेस्ट एक्सपेंस के तौर पे 1,600 गया और 9,000 डेप्रिसिएशन एक्सपेंस के तौर पे गया, तो टोटल रिटेन अर्निंग में 10,600 का बैलेंस हो गया। अच्छा, वैसे 1,20,000 की कॉस्ट थी जिसमें से 9,000 डेप्रिसिएशन था, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन, तो उसूलन कैरिंग अमाउंट 1,11,000 होनी चाहिए थी, लेकिन रिवैल्यूएशन की वजह से 1,15,000 हो गई है। फिर इसके बाद अगर हम तीसरा पॉइंट देखें तो जैसे रिवैल्यूएशन सरप्लस के अंदर 15,600 है, रिवैल्यूड अमाउंट 126,600 लेस प्रीवियस नेट बुक वैल्यू ऑफ 1,11,000, तो ये इसकी वजह से ही बैलेंस आ गया। 1,11,000 की हमारी वो थी एसेट था हमारा, जैसे मैंने अभी कैलकुलेट करके बताया, कैरिंग अमाउंट थी उस वक्त, और अभी जो हमने रिवैल्यू किया तो 1,26,600 की रिवैल्यूएशन हुई, जिसकी वजह से 15,600 का हमारे पास रिवैल्यूएशन सरप्लस आया। अच्छा, अगर हम इसमें मूव करें आगे देखें तो नेक्स्ट 2003 का डेप्रिसिएशन अगर एक्सपेंस निकालना चाहें हम लोग उस पर कैलकुलेट करें, क्योंकि रिवैल्यूएशन हुई है। अब रिवैल्यूएशन में डेप्रिसिएशन एक्सपेंस देखें, ये तो इसकी अमाउंट है डेप्रिसिएशन एक्सपेंस। डेप्रिसिएशन एक्सपेंस निकलेगा 1,26,600 पे डिवाइडेड बाय 37, तो तकरीबन 3,421 की डेप्रिसिएशन एक्सपेंस आएगा। और अगर हम डिस्काउंट एक्सपेंस निकालें तो डिस्काउंट एक्सपेंस आएगा 600 का, ये में हल चेंज नहीं हुआ होगा, ये भी उसी यहीं से आ जाएगा, ये रहा 579, तकरीबन 600 की अमाउंट है। डिस्काउंट इंटरेस्ट एक्सपेंस हमारा 600 के करीब आ जाएगा इंटरेस्ट एक्सपेंस। मैं यहाँ से लिंक कर दूँ उसको ताकि हमारे काम आसान हो जाए। 579 यानी हमारा 579 का हमारा इंटरेस्ट एक्सपेंस हुआ 2003 के अंदर। इसको मैं 2003, ये 2003 का भी हम लोग काम कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, फर्दर ये कि हमारी डीकमीशनिंग लाइबिलिटी भी चेंज हो गई होगी। डीकमीशनिंग लाइबिलिटी का ओपनिंग बैलेंस था 11,600, उसके बाद ये हो गया होगा 11,600 में 11,600 में अगर हम ये प्लस करें तो हमारी लाइबिलिटी का बैलेंस तकरीबन 12,200 के करीब पहुँच चुका होगा। और अब अगर हम डेटा आगे का देखें तो एक अगर हम वो लें एग्जांपल के तौर पे लें कि हमारी 5,000 से डीकमीशनिंग लाइबिलिटी कम हो गई है, तो फिर अब उसके अंदर हमें क्या ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। जैसे ये है हमारे पास, ये हमारे 5,000 से कम हो गई है, यानी हमारे पास ये इस अमाउंट पे मौजूद है। लेकिन फ़िलहाल अगर हम लोग देखें कि हमें 5,000 से कम करनी है, तो पुरानी वीडियो अगर आपने देखी हो तो आपको उसमें पता चलेगा, उसमें लिखा हुआ है कि अगर रिवैल्यूएशन मॉडल पर चल रहा है और रिवैल्यूएशन सरप्लस मौजूद है आपका, तो रिवैल्यूएशन सरप्लस का जितना क्रेडिट बैलेंस है वो पहले वो ख़त्म होगा, इसके बाद फर्दर एसेट की अमाउंट में चेंजेस आएंगी। लेकिन यहाँ पे जितना अमाउंट है 5,000 का अमाउंट है और हमारे पास रिवैल्यूएशन सरप्लस 15,600 का है, तो हम तो हमें कोई मुश्किल नहीं होगी। लेकिन फ़िलहाल इसमें ऐसा कोई केस नहीं है, ज़रा मैंने मिस्टेकनली ज़रा थोड़ा गलत रूट पे चला गया, क्योंकि इसके अंदर लाइबिलिटी कम हो रही है तो हमारा रिवैल्यूएशन सरप्लस बढ़ेगा। अगर लाइबिलिटी बढ़ रही होती है हमारी तो रिवैल्यूएशन सरप्लस डेबिट होता, उसके अंदर हम लोग क्रेडिट का केस देखते। इसके अंदर लाइबिलिटी कम हो रही है तो सीधी एक एंट्री बनेगी डीकमीशनिंग लाइबिलिटी, और ये हमारा क्रेडिट हो जाएगा रिवैल्यूएशन सरप्लस। अगर रिवैल्यूएशन सरप्लस नहीं होता तो हम स्ट्रेट उसको हम एसेट को क्रेडिट कर देते। कितने से होगा ये? 5,000 से। 5,000 से ये एंट्री बन गई और हमारी रिवैल्यूएशन सरप्लस हमारा कम हो गया, रिवैल्यूएशन सरप्लस हमारा इंक्रीज़ हो गया और हमारा डीकमीशनिंग लाइबिलिटी कम हो गई। अच्छा, अगर फिर हम लोग ने हमारा रिवैल्यूएशन सरप्लस हमारा रिवैल्यू मॉडल चल रहा है, तो हम लोगों ने इसके बाद ये देखा कि हमारी कहीं स्टैंडर्ड भी इसी बात को कहता है कि हम लोग ये देखें कि हमारी जो
कैरिंग अमाउंट है वो कोई मटेरियलिटी फेयर वैल्यू मॉडल पे चल रहा है, तो हम लोग उसको चेक करें कि हमारी कैरिंग अमाउंट और फेयर वैल्यू में कोई मटेरियल डिफरेंस तो नहीं है। तो अगर हम लोग जैसे अगर इसमें एग्जांपल ले लें कि अगर हमने इसको वो किया, रिवैल्यू किया इसके अंदर हमने, और हमारी एसेट हमारा हो गया 1,14,000 1,07,000 का रिवैल्यूएशन हाई हमारे उसके अंदर एसेट के अंदर। विच इज़ नेट ऑफ अलाउंस ऑफ 7,200, जो हमने डीकमीशनिंग लायबिलिटी निकाली उससे नेट करके आया है 1,07,000। तो हमारी असूलन क्या बनना चाहिए एसेट की, अगर रिवैल्यूएशन आई है हमारी पास नेट 1,07,000 की आई है डीकमीशनिंग लायबिलिटी लेस करके। तो यानी अगर हम उसको डायरेक्ट कॉस्ट देखें, हम डायरेक्ट कैरिंग अमाउंट देखें एसेट की कैरिंग अमाउंट आ रही है हमारे पास 1,07,000 प्लस जो भी रिमेनिंग बैलेंस बचा है डीकमीशनिंग लायबिलिटी का। इसके बाद क्योंकि अब इसकी एंट्री क्या बनेगी, इसकी एंट्री कुछ इस तरीके से बनेगी कि हमारे पास एसेट था, अब हमने एयर एंड पे इसको वो किया है, तो हमारे पास एसेट था 1,26,600 का था आई गेस। और उसके बाद हमारा डेप्रिसिएशन एक्सपेंस हो गया, और अब हम लोग देख लें हमारे पास कितना रिवैल्यूएशन सरप्लस आया। हमारे पास रिवैल्यूएशन लॉस आया 9,000 रुपये का, क्योंकि अगर हम इसको माइनस करते हैं तो उसमें और ज़्यादा आसानी नहीं कंपेयर करना। हमारे पास इतनी ही कैरिंग अमाउंट है और हमारा रिवैल्यू होने के बाद इतनी अमाउंट 1,14,000 पे हमारा एसेट अभी है, अभी नहीं है सॉरी, रिवैल्यूएशन के बाद है 1,14,000 पे। लेकिन अभी देखा जाए तो उससे पहले रिवैल्यूएशन से पहले 1,23,000 पे था, तो इसका मतलब हमें रिवैल्यूएशन लॉस हुआ है। रिवैल्यूएशन लॉस में पहले हम देखेंगे रिवैल्यूएशन सरप्लस का बैलेंस है, रिवैल्यूएशन सरप्लस का बैलेंस होगा तो पहले उसको ख़त्म करेंगे, इसके बाद हम लोग आगे रिवैल्यूएशन लॉस बुक करेंगे। पहले चेक कर लें बैलेंस है कि नहीं है। 15,600 का बैलेंस है और हमने प्लस रिवैल्यूएशन और बढ़ाया भी है, तो हमारे पास 20,600 का बैलेंस है। यानी इसका मतलब हम लोग इसमें रिवैल्यूएशन सरप्लस रिवैल्यूएशन लॉस एडजस्ट करते हैं। तो रिवैल्यूएशन सरप्लस हो जाएगा डेबिट, कितने से होगा, इसके डिफरेंस से हो जाएगा, ये हो गया डिफरेंस से डेबिट, और हमारा एसेट हो जाएगा क्रेडिट। सिंपल 9,000 से। अच्छा, एक IAS 16 का एंटिटी अगर फॉलो करती है प्रिंसिपल के जब रिवैल्यूएशन हो तो हम अपना एक्यूमुलेटेड जितना भी हो वो सब क्लियर कर दें, यानी ख़त्म कर देते हैं और अपना एसेट क्रेडिट कर देते हैं, तो ये बन जाएगी एंट्री इसकी, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन डेबिट हो जाएगा और एसेट हो जाएगा क्रेडिट। अच्छा, अब अभी सिर्फ एसेट ही हमारे पास एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन की अमाउंट यही पड़ी हुई है। पिछली 9,000 क्यों नहीं है, क्योंकि इससे पहले जो रिवैल्यूएशन हुआ उसके अंदर एंटिटी ने 9,000 को क्रेडिट कर दिया, 9,000 को डेबिट करके ख़त्म कर दिया बैलेंस। अब एसेट के अंदर भी हमने इसके अंदर और डिक्रीज़ ला दिया, तो हमारा एसेट अब नेट बुक वैल्यू पे भी मौजूद है और उसमें एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन का अकाउंट भी हमने ख़त्म कर दिया है। फर्दर अगर इसमें आपको और एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आप स्टैंडर्ड की इलस्ट्रेटिव एग्जांपल्स हो सकते हैं, क्योंकि ये मैंने उसी में से देख के और उसी की एग्जांपल करके बताई है, ताकि अगर कोई इसको रिवाइज़ करना चाहे, कोई इसको देखना चाहे किस तरीके से और कहाँ से डेटा आया है, कैसा डेटा है, तो और मेरी बात कोई ना समझ आ रही हो तो स्टैंडर्ड के उसमें से इलस्ट्रेटिव के पैरा में से देख के आप समझ सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ आई, इस वीडियो में जितना भी कॉन्सेप्ट थी सब कुछ समझ आया होगा, और मज़ीद लेक्चर्स और मज़ीद चीज़ों के लिए चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा।